السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام. وقال تبارك وتعالى: إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. وقال تعالى: قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين. صدق الله العظيم. ہر ابتدا سے پہلے ہر انتہا کے بعد، ہر ابتدا سے پہلے ہر انتہا کے بعد، ذات نبی بلند ہے ذات خدا کے بعد. دنیا میں جس قدر احترام کے قابل ہیں لوگ، میں سب کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد. صلی اللہ علیہ وسلم. نام محمد سے دلوں کو سرور ملتا ہے، نام محمد سے دلوں کو سرور ملتا ہے، نگاہ فکر کو تازہ شعور ملتا ہے. نصیب کیسا بھی ہو واسطہ احمد کا دے کے، نصیب کیسا بھی ہو وسیلہ محمد کا دے کے، خدا سے جو بھی مانگے ضرور ملتا ہے. واجب الاحترام محترم بزرگوں، دوستوں اور عزیزوں اور معزز نوجوانوں، اللہ عز و جل کا بے انتہا شکر، کرم، انعام اور احسان ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہم سب کو ایمان کی دولت سے سرفراز فرمایا. ایمان کے علاوہ اگر کوئی کفر و شرک اختیار کرے گا تو وہ اللہ کے نزدیک ناقابل معافی جرم ہے. اس لیے قرآن مجید نے اعلان کر دیا کہ ان الدین عند اللہ الاسلام، اللہ تعالیٰ کے نزدیک اگر کوئی مذہب قابل قبول ہے تو وہ صرف اور صرف اسلام ہے. دوسری جگہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں: وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْ، کہ جو اسلام کے علاوہ کوئی اور مذہب کی روش پر چلے گا وہ ہرگز قابل قبول نہیں ہے. اور کفر و شرک کے بارے میں بھی اللہ تعالیٰ نے اصول واضح فرما دیا کہ ان اللہ لا یغفر ان یشرک ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، اللہ تعالیٰ شرک کو معاف نہیں کریں گے، اس کے علاوہ جس گناہ کو چاہیں گے اللہ تعالیٰ معاف فرما دیں گے. تو میرے عزیزو، ایمان اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے جو بلا کسی مطالبے کے اللہ عز و جل نے ہم سب کو عنایت فرمایا. یہ ایمان چونکہ ہمارے پاس موروثی ایمان ہے، وراثت میں ملا ہوا ایمان ہے. چونکہ ہمارے باپ دادا مسلمان تھے تو ہم بھی مسلمان بن گئے. تو جو چیز بلا قربانی کے مل جاتی ہے تو اس کی وہ قدردانی نہیں ہوتی ہے. ضرورت ہے اس ایمان کی قدر کرنے کی. ایمان کی قدر کوئی حضرت صہیب رومی رضی اللہ عنہ سے معلوم کرے، ایمان کی قدر کوئی حضرت بلال حبشی رضی اللہ عنہ سے پوچھے کہ جنہوں نے بڑی قربانیوں کے ساتھ، بڑی جانفشانیوں کے ساتھ اس ایمان کو پایا ہے. محترم بزرگوں، ایمان کو پا لینا، مومن بن جانا یہ بہت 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 بڑی نعمت ہے. لیکن اس سے بڑی نعمت یہ ہے جس پر کامیابی کا بھی مدار ہے کہ اس ایمان کی نعمت کو موت تک بچا لے جانا اور خاتمہ بالخیر کا نصیب ہو جانا، یہ اس سے بڑی نعمت ہے. اس لیے کہ الاعتبار بالخواتین، اعتبار خاتمے کا ہوتا ہے. اگر کسی نے پوری زندگی اللہ کو مانا، اللہ کی مانا، شریعت سنت پر عمل کیا، نعوذ باللہ من ذالک، اگر اس کا خاتمہ ایمان پر نہیں ہوا تو اس کی سب وہ عبادتیں بیکار ہیں. اگر کسی نے زندگی میں کبھی بھی ایمان نہ ہونے کی وجہ سے یا کسی وجہ سے نماز نہیں پڑھی، عبادت نہیں کی، لیکن مرنے سے پہلے اس نے سچی توبہ کر لی، ایمان میں داخل ہو گیا،
अल्लाह अज़्ज़ा वजल अपने फ़ज़्ल करम से उसको माफ़ फरमा कर जन्नत का दाखिला इनायत फरमा दें। तो बहरहाल इस ईमान की कदरदानी की ज़रूरत है। सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम का जो ईमान है और हमारा जो ईमान है, इस ईमान में फ़र्क क्या है? हज़रत हंज़ला रज़ियल्लाहु अन्हु का जो मशहूर वाक़िया है, जिसमें हज़रत हंज़ला रज़ियल्लाहु अन्हु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में जा रहे हैं और कह रहे हैं कि नाफ़क़ हंज़ला, हंज़ला मुनाफिक हो गया। किस बात पर मुनाफिक हो गए? कि भाई जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार में आपकी मजलिस में दीनी मुज़ाकरे में होते हैं तो फरमाते हैं कि ऐसा महसूस होता है कि हम जन्नत में चल रहे हैं, आखिरत को अपनी निगाहों से देख रहे हैं, तो ये ईमान की चार्जिंग हो जाती है। और फिर जब हम अपने घर बार में आते हैं, आफसनल अज़वाज वल औलाद वल ज़ैयात, जब खेती बाड़ी में बीवी बच्चों में आते हैं तो वो तमाम नसीहतों की वो जो कैफियत रहती है वो यहाँ बाकी नहीं रहती। तो ये कैफियत का बदल जाना, अहवाल का बदल जाना, उसको हजरत हंज़ला कह रहे हैं कि मैं मुनाफिक हो गया, ये कैफियत बदल गई। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब वाज़े फरमाते हुए कहा कि ये मुनाफ़क़त नहीं है। और हदीस पाक के अल्फाज ये है कि जिसका खुलासा ये है कि कभी वो हालत कभी ये हालत, दोनों हालतें अलग अलग हैं, इसका ईमान के ख़त्म होने से ताल्लुक नहीं। और हजरत क़ारी तय्यिब साहब रहमतुल्लाह अलैह ने इसको एक मिसाल से समझाया है कि कभी वो हालत और कभी ये हालत। क़ारी साहब ने ये मिसाल दी है कि समंदर दो कैफियत के साथ होता है, कभी वो ठाठे मारता है, जोश मारता है और उसके अंदर उबाल आता है तो उसका पानी रवानी और तोयानी के साथ बाहर की तरफ भागता है, और कभी उसमें ठहराव आ जाता है तो उसका पानी एक जगह रुक जाता है। हजरत फरमाते हैं कि नबी करीम अलैहिस्सलाम की मजलिस में जो सहाबा की जो कैफियत है वो उनके ईमान के समंदर के जोश मारने की कैफियत है। उस वक्त ईमान का समंदर ठाठे मारता है, इसलिए वो कैफियत अलग हो जाती है। और जब अपने बीवी बच्चों में घर बार में आ जाते हैं तो वो ईमान का समंदर ठहर जाता है। समंदर दोनों हालतों में है, समंदर का पानी भी दोनों हालतों में है, लेकिन ये दोनों हालतें मुख्तलिफ हैं। तो बहरहाल इस पर भी सहाबा को ये डर लगा हुआ है कि कहीं हमारा ईमान चला तो नहीं गया। अब हमने ये बात शुरू की थी कि हमारे ईमान और सहाबा के ईमान की मिसाल में फर्क क्या है, मिसाल के एतबार से क्या फर्क है। ट्रेन में आपका सफर हुआ होगा, ट्रेन में मुख्तलिफ दर्जात और कैटेगरीज रहते हैं कि एक दर्जा फर्स्ट क्लास एसी का है और एक दर्जा चालू डब्बे का है। अब एक बंदा फर्स्ट क्लास एसी में सफर कर रहा है और मान लीजिए कि उसके पास 5 लाख रुपए, तमाम तर सहूलतें हैं, आराम है, कोई परेशानी नहीं है, उसके पास 5 लाख रुपए। अब उसका पूरी रात का सफर है, सुबह वो अपनी मंजिल पर पहुंचेगा तो रात भर कई मरतबा वो अपने वो 5 लाख को टटोलता है कि वो सलामत है ना, कहीं चले तो नहीं गए। सर के नीचे जो उसने तकिया बनाकर पैसे रखे उसको टटोलते रहता है, बार बार उसकी आंखें खुल रही है, तमाम तर सहूलतों और असबाब के बावजूद वो 5 लाख रुपए उसको फिक्र में रहते हैं, वो टटोलते रहता है। और एक बंदा चालू डब्बे में सफर कर रहा है, उसके पास सिर्फ 150 रुपये, उसकी टिकट कंफर्म नहीं है, लेकिन बहरहाल वो भी इंसान है, उसको भी तो नींद आएगी, तो वो क्या करेगा, चादर बिछाया, न्यूज़पेपर बिछाया और बीच में ही सो गया। अब इसको कोई टेंशन नहीं है, इसकी आंख नहीं खुलेगी, ये सीधा जब उठेगा तब उठेगा। और फ्री टेंशन होकर ये इसलिए सो रहा है कि कोई ले जाएगा तो भी क्या ले जाएगा, मेरे पास है ही 150 रुपया, तो वो लेकर भी क्या जाएगा,
इसलिए वो टेंशन फ्री होकर सो रहा है। यही फर्क है हमारे ईमान और सहाबा के ईमान में, कि सहाबा का ईमान वो फर्स्ट क्लास वाला एसी 5 लाख रुपए वाला ईमान है, तो वो हर वक्त टटोल रहे हैं, नाफका अंजला नाफका अंजला, ईमान चला तो नहीं गया, कहीं रुखसत तो नहीं हो गया, वो फिक्रमंद है। और हमारा ईमान वो 150 रुपए वाला है कि हम मुतमईन होकर पड़े हैं कि कोई ले जाएगा तो क्या ले जाए। आज के माहौल में आग लगी हुई है, आग बेहयाई की लगी हुई है, आग गुनाहों की लगी हुई है, आग बहुत सारे नशों की लगी हुई है। एक उसूली बात समझिए कि जब किसी दुकान में, किसी मकान में, किसी कारखाने में अगर आग लग जाती है तो सबसे पहली प्रायोरिटी और तरजीह किस चीज को दी जाती है? आग लगी, सबसे पहला काम क्या किया जाएगा? फायर ब्रिगेड को भी बाद में बुलाएंगे। सबसे पहला काम इंसानी जानों का तहफ्फुज, कि जिस दुकान में आग लगी है या जिस कारखाने में आग लगी है उसमें जितनी इंसानी जाने हैं उसकी सेफ्टी, उसकी हिफाजत, उनको जल्दी से निकालो। माल एक मर्तबा जल भी गया तो ठीक है, अल्लाह उसकी भी हिफाजत कर दे, लेकिन अगर जल भी गया, इंसान बच गए, तो वही इंसान अपनी खुदादाद सलाहियतों से वो माल दूसरी मर्तबा कमा लेंगे, लेकिन इंसानी जान चली गई तो ये बड़ा नुकसान है। तो आग लगने के मौके पर सबसे कीमती चीज की हिफाजत सबसे पहले की जाती है। इसी तरह आज के इस पूरे माहौल में हर तरह की आग लगी हुई है, इस आग लगने के माहौल में सबसे पहले जिस चीज की हिफाजत की जरूरत है वो हमारे ईमान की हिफाजत। पैसा बाद में है, घर बार खेती बाड़ी बीवी बच्चे तमाम चीजें दुनिया के असबाब ये सब बाद के दर्जे की चीज है। पहले नंबर पर जिस चीज की हिफाजत की जरूरत है वो मेरे और आपके ईमान की हिफाजत की जरूरत है। और आज इस्लाम दुश्मन ताकतें, इनका सबसे ज्यादा निशाना हमारे ईमान पर लगा हुआ है। ईमान पर निशाना साध कर वो बैठे हुए हैं कि किस तरह ईमान को लूटा जाए। और हर बस्ती के उलमाए किराम की ये जिम्मेदारी बनती है कि वो अपनी बस्ती की ईमान की आमाल की फिक्र करें, और उसके साथ साथ बातिल ताकतें जिन चोर दरवाजों से दाखिल होकर हमारे मुसलमानों और ईमान वाले के ईमान को लूटने की मेहनत कर रहे हैं उस पर निगाह रखें। चोर को पकड़ना है, चोर को माल तक आने नहीं देना है, ये उलमाए किराम की जिम्मेदारी है। हमें बेफिक्र होकर नहीं बैठना है, मुआशरे पर पूरी नजर रखनी है, आमाल पर पूरी गिरफ्त और ईमान का पूरा जायजा लेना है, उसके बगैर काम नहीं होगा। आज बातिल ताकतें ईमान लूटने के लिए दो रास्तों से आ रही है, दो अलग अलग रास्तों से बातिल ताकतें घुस रही है कि हमारे ईमान को छीना जा सके। उन दोनों रास्तों पर बस्ती के उलमाए किराम की चौकसी और निगरानी बहुत ज्यादा जरूरी है। उसमें पहली चीज है मुआशका और अफेयर। हमारी बच्चियों को, हमारे नौजवानों को इश्क और मोहब्बत के नाम पर इस इश्क मजाजी में गिरफ्तार करके उनके ईमान को लूटने की मेहनत चल रही है। और उसके साथ साथ दूसरी चीज तशकीक, शक शुबा पैदा करना, अलग अलग फिरके खड़े करना। भाई क्या जरूरत है, हमारे उलमाए किराम हमारी रहबरी कर रहे हैं, हमारी बस्ती में दीन की मेहनत हो रही है, दावत की मुबारक मेहनत जिंदा है, मदारिस की मेहनत जिंदा है, उलमाए किराम मौजूद है, फिर हर नई आने वाली दावत को हम क्यों कबूल कर लेते हैं, उसकी तरफ हमारी तबीयत क्यों रागिब हो जाती है? हमें चाहिए कि हम अपने उलमाए हक्का का दामन पकड़ कर रहे हैं। मकामी उलमा की कदरदानी बहुत ज्यादा जरूरी है। एक मंजर उमूमी तौर पर नजर आता है कि कोई आलिम साहब बाहर से आते हैं
तो एक मेहमान है, मेहमान का इकराम होना चाहिए, उससे कोई इनकार नहीं, लेकिन उनकी इतनी अकीदत, इतनी अकीदत, इतनी अकीदत कि उसके मुकाबले में हम अपने मकामी उलमा की वो मोहब्बत और अजमत और रिस्पेक्ट का ख्याल नहीं करते। उलमा हमारे दीन के इमाम हैं, इमाम की अगर इज्जत नहीं होगी तो फिर अल्लाह के यहां पकड़ो। आम मुसलमान की गीबत भी हराम है। अब तो हम उलमा की गीबत करते हैं कि वो आलिम साहब ऐसे, वो आलिम साहब ऐसे, क्या जरूरत है, मुझे किसने राइट और इख्तियार दिया है कि मैं उलमा के बारे में जुबान खोलूं? मुझे तो मेरी कब्र में जाना है, मुझे तो मेरे किए का जवाब देना है। इसलिए हमारी जिम्मेदारी बनती है कि उलमाए किराम का इकराम करें। हजरत गंगोही रहमतुल्लाहि अलैह ने एक बात ये लिखी है कि जो उलमा की गुस्ताखी करता है, उलमा की शान में बुराइयां करता है, उसकी कब्र खोल के देख लेना, मेरा दावा है उसकी कब्र खोल के देख लेना, उसका मुंह क़िबले से फेर दिया गया होगा। हम उलमा की गुस्ताखी क्यों करें, उलमा की शान में बदतमीजी क्यों करें? चाहे चाहे वो आलिम बेअमल ही क्यों ना हो, फिर भी मुझे कोई राइट नहीं है कि मैं उसकी शान में जुबान खोलूं। एक अल्लाह वाले ने बड़ी प्यारी मिसाल दी है कि ये कुरान मजीद रखा हुआ है, यहां पर कुरान मजीद मौजूद है, अगर पुराना होने की वजह से उसके कुछ सफ़े बोसीदा हो जाए, पुराने हो जाए, उसके कुछ पेज निकल जाए, तो क्या वो काबिले एहतराम नहीं है? वो भी काबिले एहतराम है। वो पेज कुरान मजीद से अलग हो गए लेकिन फिर भी उसका इकराम जरूरी है। क्यों? इसलिए कि वो भी कुरान मजीद का हिस्सा है, अगरचे असल कुरान से वो निकल गए। इसी तरह अगर आलिम बेअमल है, वो आलिम है, उलमा की जमात का एक फर्द है, इसलिए उसका इकराम लाजिम और जरूरी। यह हमारी जिम्मेदारी है कि हम इसको समझें और उलमाए किराम अपनी जिम्मेदारी को समझें कि हमारी नस्लें इश्क के नाम पर अपने ईमान को न बेचें और हमारे नौजवान शक शुबे में गिरफ्तार न हो कि कोई नया फिरका आता है और हमारे नौजवानों के ईमान पर हमला करता है। इस ताल्लुक से बहुत ज्यादा बेदार रहने की जरूरत है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम की टीम तैयार फरमाई। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में आप अलैहिस्सलाम की बेअसद के बारे में फरमाया कि लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीन, अल्लाह ताला ने ईमान वालों पर एहसान किया है। अल्लाह ताला एहसान जता रहे हैं। एहसान जतलाना ये एक ऐसी बुरी आदत है कि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इसके बारे में मुमानअत फरमाई। ला तुबतिलु सदकातिकुम बिलमन्नि वल अज़ा, ऐ ईमान वालों अपने सदकात को एहसान जताकर बातें मत करो, एहसान मत जताओ। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस पाक में जो बात बताई उसका खुलासा यह है कि तीन लोग ऐसे होंगे कि कल कयामत के दिन अल्लाह ताला उन पर रहमत की नजर नहीं फरमाएंगे, उनको दर्दनाक अजाब होगा, अल्लाह ताला उनसे बात नहीं करेंगे। उसमें से एक शख्स वो होगा जो अपना पैंट या पैजामा तखने से नीचे लटकाता होगा। नंबर दो, वो शख्स जो अपने बिजनेस और कारोबार को झूठी कस्में खाकर बढ़ाता होगा। और नंबर तीन, वो शख्स जो एहसान जताता होगा। ये आदत अल्लाह ताला को बहुत नापसंद है। लेकिन अब सवाल ये है कि अल्लाह ताला ने एहसान जताने से मना किया है और फिर खुद अल्लाह ताला ने एहसान जताया। मन अल्लाह, अल्लाह एहसान जता रहे कि हमने अपने खजाने का कीमती हीरा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शक्ल में आपको इनायत फरमाया। अल्लाह ताला एहसान जता रहे। इसके बहुत सारे जवाबात हो सकते हैं। एक जवाब हम अर्ज करते हैं कि एक है एहसान जताना और एक है एहसास दिलाना, ये दोनों में फर्क है। अगर हमारे पास कोई बंदा सालों से काम कर रहा है, अल्लाह ने अगर माल दिया है, हमने उसको उमरा की सआदत से बहरावर करा दिया, तो अब उसके काम के 19-20 हो जाने के मौके पर
अगर हम उसको ताना दे रहे हैं कि तेरी क्या औकात थी, तूने तो बंबई भी नहीं देखा था, हमने तो तुझे उमरा करा दिया, यह एहसान जता रहा, यह हराम है, एहसान जताना मना। और एक है एहसास दिलाना कि एक बच्चा अपने मां बाप के साथ बदतमीजी कर रहा है, उनके खिलाफ बोल रहा है, उनका काम करने में मुंह चढ़ा रहा है, तो उस पर अगर अब्बा ये बोले कि बेटा वो दिन भूल गया जब तू एक साल का था और एक घंटे में तूने 7 मरतबा पिशाब किया था, तेरी अम्मी नहीं थी, मैंने तेरा पिशाब धोया था, तो बच्चा ये नहीं बोलेगा अब्बा धोया था तो एहसान क्या जता रहे हो, ये अब्बा एहसान नहीं जता रहे, एहसास दिला रहे। तो अल्लाह अज़्ज़ वजल ने भी हम ईमान वालों को एहसास दिलाया है कि मेरा इतना बड़ा इतना बड़ा इतना बड़ा लामहदूद खजाना है, उस बेशबहा खजाने का जो सबसे कीमती हीरा हो सकता है मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो हमने आपको इनायत फरमाया है। इस एहसास को दिलाया जा रहा है कि इस नियामत की कदरदानी करना, नाकदरी मत करना। मेरे अजीजों, ईमान की हिफाजत इस वक्त हमारा बहुत बड़ा मसला है और बतौर खास हमारी नस्लों के ईमान की हिफाजत उससे बड़ा मसला है। तो आज के दौर में हमें ईमान की हिफाजत के लिए क्या क्या तरीके कार इख्तियार करने चाहिए, उसमें सबसे पहले नंबर पर हमारा और हमारे बच्चों का अकीदे आखिरत मजबूत होना चाहिए। गुनाह से बचाने वाली चीज अल्लाहु अकबर, हम हर नमाज की हर रकात में कई बार ये बोलते हैं, 4 रकात वाली नमाज में 22 मरतबा हम अल्लाहु अकबर बोलते हैं। होना ये चाहिए था कि मैं नमाज में जो भी कुछ पढ़ूं मुझे पता चले कि मैं क्या पढ़ रहा हूं, लेकिन हमारा उजर ये कि हमको अरबी नहीं आती है। चलो अरबी नहीं आती है ठीक है, लेकिन इस पूरे मजमे में कोई भी ऐसा नहीं होगा कि जिसको अल्लाहु अकबर का तर्जमा भी नहीं आता। सबको आता है, अल्लाह बहुत बड़े हैं, अल्लाह सबसे बड़े हैं। अगर सही माना में ये अल्लाहु अकबर जो 22 मरतबा 4 रकात में मैं बोलता हूं, ये बोल मेरी जुबान से आगे बढ़कर अगर मेरे दिल में उतर जाए और सही माना में अल्लाह की बड़ाई मेरे दिल में आ जाए, तो फिर गुनाह को छोड़ना, अल्लाह की नाफरमानी को छोड़ना हमारे लिए आसान हो जाए। दूसरी बात, अकीदे आखिरत कि मुझे मरना है, मरने के बाद कब्र में जाना है, सवाल जवाब होंगे, अल्लाह के सामने खड़े होकर जवाब देना है। एक बच्चा गलत काम से इसलिए रुक जाता है कि मैं अपने अब्बा को क्या फेस करूंगा, अब्बा को क्या मुंह दिखाऊंगा, अब्बा ने पूछ लिया तो क्या जवाब दूंगा। एक बच्चा गलत काम से रुक जाता है। अगर बंदे मोमिन को अकीदे आखिरत का इस्तेजार मजबूत हो जाए कि मुझे भी अल्लाह के पास खड़ा होना है, मैं अल्लाह को क्या जवाब दूंगा, तो इंशाल्लाह ये चीज उसके ईमान की भी हिफाजत करेगी और उसको गुनाहों से भी बचाएगी। अल्लाह बहुत बड़े हैं, अल्लाह मुझे हर जगह देख रहे हैं और मरने के बाद मुझे अपने किए का हिसाब और जवाब देना है। जो ईमान वाला इन चीजों को मजबूत पकड़ लेगा, इंशाल्लाह उसकी गुनाहों से हिफाजत होगी। तो पहला काम हमारी नस्लों के लिए अकीदे आखिरत को मजबूत करें। दूसरा काम, स्कूल के साथ, एजुकेशन के साथ अपने बच्चों की दीनी तालीम की फिक्र करना, मकतब की तालीम की फिक्र करना। तकरीबन 5-7 साल पहले का सर्वे है कि उम्मत मुस्लिमा के, हमारे मुल्क के मुसलमानों के 97.5% बच्चे स्कूल में पढ़ते हैं और 2.5% बच्चे दारुल उलूम मदरसे वगैरह में पढ़ते हैं। अब ये जो 97.5% बच्चे हैं जो स्कूल और कॉलेजेस में पढ़ रहे हैं, इनके ईमान की फिक्र करना, इनके अमाल की फिक्र करना, ये किसकी जिम्मेदारी है? ये माँ बाप की जिम्मेदारी है। ये जिम्मेदारी इस तरह पूरी होगी कि आप उनको मकातिबे दीनिया मदरसे में भेजिए, पढ़ने के लिए भेजिए। वहां सिर्फ कुरान मजीद नहीं पढ़ाया जाता है, कुरान मजीद पढ़ाने के साथ वहां उनके ईमान को मजबूत करने के लिए अकायद पढ़ाए जाते हैं। और एक जुमला यह आजीज अर्ज करेगा, अकायद
सिर्फ पढ़ने की चीज नहीं है, अकाइद पीने की चीज है। मेरे लफ्ज पर तवज्जो फरमाएं, अकीदा सिर्फ पढ़ने की चीज नहीं है, अकीदा तो पी जाने की चीज है कि वो दिल में उतर जाए। अकीदा और ईमान उतर जाने वाली चीज है। इस पर मैं आपको एक वाकया सुनाऊं। एक जमात उलमा की थी, वो किसी बस्ती में गई तो उन्होंने, जमात के साथियों ने, एक आलिम साहब ने सोचा कि यहां के लोगों का दीनी लेवल कितना है, इनका मुस्तवा और मेयार क्या है, थोड़ा जांचते हैं, कुछ सवाल करते हैं तो उससे पता चलेगा कि इनका दीनी लेवल कैसा है। तो एक आलिम साहब ने, एक किसान बड़े मियां हल जोत रहे थे, उनसे पूछा कि जनाब आप मुसलमान हैं और आपकी सोच और अकीदे के मुताबिक इस्लाम हक मजहब है और सच्चा और अच्छा मजहब है, सबसे अच्छा मजहब है, इस बात पर आपके पास क्या दलील है? किसने पूछा? आलिम साहब ने उस किसान को पूछा कि इस पर आपके पास क्या दलील है कि इस्लाम अच्छा और सही मजहब है। अब वो बड़े मियां का जवाब सुनिए, वो कोई आलिम साहब तो थे नहीं कि कुरान हदीस की दलील देंगे। वो बड़े मियां ने दलील में ये कहा, जवाब में ये कहा कि मौलाना साहब आप आलिम साहब हैं, मैं आपकी इज्जत करता हूं, आपका इकराम करता हूं, ये मेरे ईमान का हिस्सा है, लेकिन मौलाना जी ये जो सवाल अभी आपने किया ना, अगर दूसरी मर्तबा ये सवाल आप करेंगे ना तो ये जो मेरा हल देख रहे हो ना, उठा के तुम्हारी खोपड़ी पे मार दूंगा, खोपड़ी पे मार दूंगा। इसको कहते हैं ईमान के साथ कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं, कोई दलील की मुझे जरूरत नहीं, मैं बिला दलील के कहता हूं अल्लाह एक है, अल्लाह हक है, इस्लाम हक है, मुझे किसी दलील की जरूरत नहीं, मुझे किसी शक शुबे में डालने वाले की जरूरत नहीं। अभी हमने एक जगह खत्मे नबूवत के जलसे में एक बात अर्ज की कि अगर कोई नबूवत का झूठा दावेदार या उस जमात की टीम का कोई फर्द आता है और ये कहता है कि फुलां साहब भी नबी है, चाहे फिर वो शकील बिन हनीफ हो या गौहर या गोबर शाही, जो भी हो, अब अगर कोई मुसलमान, इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के हवाले से किताबों में ये बात लिखी है, अब अगर कोई मुसलमान उससे ये पूछता है कि इन साहब की नबूवत के बारे में जो आप बात कह रहे हो, इनके नबी होने का आपके पास क्या प्रूफ है, इसकी क्या दलील है, तो इमाम साहब के हवाले से लिखा है किताबों में कि इस दलील पूछने वाले को अपने ईमान की खैर मनाना चाहिए, उसका ईमान खतरे में पड़ गया कि नबूवत का आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद इम्कान भी खत्म हो गया, चांस भी खत्म हो गया, तो जो चीज अब कयामत तक पॉसिबल नहीं है उस पर प्रूफ का मुतालबा करना, दलील का मुतालबा करना, ये अपने ईमान को खतरे में डालना है। तो हर जगह दलील की जरूरत नहीं है, शक शुबे में पड़ने की जरूरत नहीं है, जरूरत है हम अपने ईमान को रासिख करें, मजबूत करें, अपने बच्चों को मदरसे में भेजें। एक बड़ी तादाद अल्हम्दुलिल्लाह मदरसे में भेजती है, लेकिन याद रहे मदरसे की तालीम की अहमियत ज्यादा है, तकाबुल हमें नहीं करना है, लेकिन उम्मत जहां कमजोर हो रही है तो मजबूरन तकाबुल करके बताना पड़ता है, इसलिए कि ये जो एजुकेशन वाले इल्म है ये दुनिया की 60-70 साल जिंदगी में काम आएंगे, और दीन का इल्म कब्र में और आखिरत की लामहदूद जिंदगी में काम आएगा। लेकिन हमारा हाल क्या है कि हमारा बच्चा मदरसे में मकतब में कब जाता है और किस हाल में जाता है, मैं उसकी मिसाल यूं अर्ज करता हूं कि आपने मौसम्बी के जूस की दुकान देखी है, उसमें मौसम्बी का जब जूस निकालते हैं तो जूस निकाल लेने के बाद वो मौसम्बी कैसा पिचक जाता है, वो शक्ल दिमाग में रखना। अब हमारा बच्चा सबसे पहले सुबह स्कूल गया, 6-7 घंटे स्कूल पढ़ा, 2-3 घंटे, 1-2 घंटे ट्यूशन पढ़ा, 1-2 घंटे खेल लिया,
इतना सारा पढ़ने के बाद अब वो मौसम्बी का रस निकल चुका है, अब वो पिचक चुका है, वही वाली शक्ल। अब उसको बोलते हैं जा बेटा मदरसे में जा, उसकी पूरी मेहनत और उसका पूरा रस तो निकाला जा चुका है, अब वो मदरसे में जाके क्या करें। इसलिए इस बात को भी समझना है कि हमारे बच्चों का निजामे तालीम ये होगा कि सबसे पहले सुबह सुबह हमारा बच्चा मदरसा पढ़ेगा। इसलिए कि असरी तालीम गाहों में एजुकेशन जहां दिया जा रहा है उन जगहों से भी हमारे बच्चों को ईमान लूटने के जरासीम दिए जा रहे हैं, उन जरासीम का एंटीबायोटिक मदरसे में सुबह सुबह उनको देना जरूरी है। जरूरत है इस बात की कि हम अपने बच्चों के तालीम कुरान अकीदे की पूरी फिक्र करें। उसके बाद तीसरा पॉइंट है, आजकल मुआशका और अफेयर और मुसलमानों की बच्चियां गैरों के साथ भाग रही है, इसके बचाने और इसके असबाब के सिलसिले में हमने कुछ बातें नोट की है। उसमें से एक बहुत बड़ी चीज है, तीसरी बात, हमारे निजामे तालीम का को एजुकेशन के लड़का लड़की साथ में पढ़ रहे हैं। जो नीचे की क्लासेस होती है उसमें स्कूलों में यह निजाम होता है कि दोनों अलग अलग पढ़ रहे हैं, जहां छठी सातवीं में आए तो दोनों को जोड़ दिया। अब इसका फलसफा आज तक कोई समझ नहीं पाया है कि जब मिला सकते थे तब अलग कर दिया, जब अलग करना था तब मिला दिया, अब बोल रहे हैं कि यार मेरी लड़की भाग गई और ऐसा हो गया वैसा हो गया। अरे जनाब, जब आप पेट्रोल और माचिस को जलाएंगे तो आग तो लगने वाली है, आग लग कर रहेगी। इसको एजुकेशन के निजाम ने हमारी नस्लों को बर्बाद किया। एक डॉक्टर साहब ने आज इससे सवाल किया कि मैं अपनी बच्ची को बहुत अच्छा गायनिक डॉक्टर बनाना चाहता हूं, क्योंकि हमें मुसलमानों को अच्छे डॉक्टर्स की भी, हमारे अपने डॉक्टर्स की भी जरूरत है, लेकिन मेरी बच्ची को डॉक्टर बनाने में प्रॉब्लम ये आ रहा है मौलाना साहब कि ऐसा कोई स्कूल या कॉलेज हमें नहीं मिल रहा है जहां ये को एजुकेशन का निजाम न हो, लड़का लड़की अलग पढ़ते हो, ऐसा निजाम नहीं मिल पा रहा है, मजबूरन मेरी बच्ची को न चाहते हुए मुझे ऐसे स्कूल में पढ़ाना पड़ रहा है, तो मैं क्या करूं। इस पर हमने उनकी खिदमत में दो बातें कही, वो दो बातें आपकी खिदमत में पेश करनी है। पहली बात यह कि डॉक्टर बनाना इस वक्त की हमारी बहुत बड़ी जरूरत है, इज्तिमाई जरूरत है, उससे बिल्कुल इनकार नहीं किया जा सकता है, लेकिन आपकी बच्ची के ईमान की सलामती उससे ज्यादा बड़ी जरूरत है। अगर वो डॉक्टर बन जाती है, ईमान सलामत नहीं रहता है, भाड़ में गया ऐसा डॉक्टर, ऐसी डॉक्टरी की हमें कोई जरूरत नहीं है कि ईमान सलामत न रहे। दूसरी बात कि ऐसा स्कूल नहीं है जिसमें दोनों का निजाम अलग अलग नहीं है, इस ना होने का जिम्मेदार कौन, ऐसे स्कूल्स और कॉलेजेस ना होने का जिम्मेदार कौन। हम मुसलमान, हमारे पास शादी की फजूल खर्चियों के लिए लाखों रुपया है, हम शादी में फजूल खर्चियां कर्ज ले लेकर कर सकते हैं, लेकिन हमारी मस्जिदों का हाल देख लो, मस्जिद के वजू खाने पर रखे हुए टॉवेल की गंदगी का हाल देख लो, हमारे उलमा और मौज़िनीन की सैलरी का हाल देख लो, मुसलमानों के नाम पर बनाए हुए स्कूल्स और मदरसों का हाल देख लो, मुसलमानों के नाम पर बनाए हुए हॉस्पिटल्स का हाल देख लो। अल अमान वल हफीज। क्या वजह है कि हमारी मुस्लिम खवातीन को डिलीवरी कराने के लिए ना महरम गैर मुस्लिम मर्दों के हाथों से क्यों डिलीवरी कराना पड़ रहा है। बोलते हमारी अच्छी हॉस्पिटल नहीं है, वहां वो फैसिलिटीज नहीं है, हमने हमारा पैसा शादियों की फजूल खर्ची में लगाया है, जो पैसा इज्तिमाई काम में, सार्वजनिक काम में, इज्तिमाई निजाम में लगना चाहिए था, हमने वो शादी की रियाकारी में लगा दिया। एक एक हफ्ते तक दावतें हो रही हैं, अरे कितना भी खिला दो, एक हफ्ते के बाद उसका रिजल्ट क्या होगा। हमारे यहां अभी करीब के जमाने में एक शादी हुई, उस शादी का टोटल खर्चा 45 लाख रुपए हुआ, 7 दिन में 45 लाख जो है वो
खर्च हुए। अब ये बताइए कि 7 दिन के बाद 45 लाख में से कुछ बचा, सब कुछ खत्म हो गया, बात खत्म, खेल खत्म, पैसा हजम। अगर हमारा यही पैसा, ये 45 में से 5 लाख से भी तो शादी हो जाती, 2 लाख में भी हो जाती, 40 लाख मस्जिद, मदरसा, हॉस्पिटल्स, इन कामों में अगर लग जाता तो जितनी आने वाली कयामत तक की नस्लें फायदा उठाती तब तक का सवाब मिलता रहता। ये तो हफ्ते भर में खेल खत्म हो गया, और गुनाह मिला वो अलग है, जो गुनाह हुए वो अलग है। अगर यही पैसा शादियों में लग जाता, आज क्या वजह है कि गरीब बाप रातों की नींद उसकी हराम है कि मेरी बच्ची के रिश्ते नहीं आ रहे, मैं गरीब हूं इसलिए नहीं आ रहे। घर में 7 बेटियां बैठी हुई है और गरीब बाप परेशान है। याद रखिए, अगर हम शादी की फजूल खर्ची कर रहे हैं और हमारी शादी की धूमधाम रोड से गुजर रही है और घर में बैठी कोई जवान बच्ची उस मंजर को देख रही है और रात को वो चादर ओढ़कर इसलिए रो रही है कि वो शादी तो बड़ी धूमधाम से हो रही है, मेरा बाप मेरी शादी नहीं कर पा रहा है, वो बच्ची आंसू से चादर के अंदर छुप कर रो रही है, उस बच्ची के ये 2 आंसू उस शादी की बर्बादी के लिए काफी हो जाएंगे, उस घर की तलाक के लिए काफी हो जाएंगे जो नाम और नमूद और शोहरत के साथ, शहनाई की आवाज के साथ शादी करके गरीबों को तकलीफ पहुंचाई जा रही। एक आलिम साहब को एक बच्ची ने खत लिखा, बड़ा दर्द भरा खत लिखा, जो हजरात शादी में फजूल खर्ची करते हैं वो दिल के कानों से सुने। बच्ची आलिम साहब को खत में ये लिखती है कि मौलाना साहब, आप मेरी कंडीशन और मेरी सूरत हाल सुनिए, और मैं आपसे ये मसला पूछना चाहती हूं कि ऐसी सूरत हाल में इस्लाम मुझे सुसाइड और खुदकुशी करने की इजाजत देता है या नहीं देता है। मेरी सूरत हाल ये है कि मौलाना साहब, हम 2 बहनें हैं, मेरे अब्बा कैपेबल नहीं है, हमारी शादी नहीं कर पा रहे, हमारे मुआशरे में, हमारे खानदान में, हमारी बस्ती में जितने पैसे में गरीब की शादी हो जाती है, हमारे अब्बा के पास उतना पैसा भी नहीं है। तो मौलाना साहब, हमारी शादियां नहीं हो पा रही, चले नहीं हो पा रही है, लेकिन मौलाना साहब तकलीफ की बात यह है कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारे अब्बू जी रोजाना तहज्जुद में उठकर दुआ मांगते हैं, और अब्बा जी जब तहज्जुद में उठकर दुआ मांगते हैं उस दुआ में वो एक जुमला बोलते हैं, हम दोनों बहनें रोजाना अपने कानों से वो जुमला सुनती है, अब्बा की दुआ का वो जुमला जब बोला जाता है, हम दोनों बहनें ये चाहती हैं कि जमीन फट जाए और हम दोनों बहनें उसके अंदर गड़ जाए। मेरा अब्बा रोजाना तहज्जुद में दुआ में ये बोलते हैं, या अल्लाह, ये मेरी 2 भूल सी बच्चियां हैं, मैं इनकी शादी करने की ताकत नहीं रखता हूं, या अल्लाह, या तो इनको हलाक कर दीजिए या मुझे उठा लीजिए, अब ये मेरी बेटियों का मंजर में नहीं देख सकता हूं। अब्बा रोज तहज्जुद की दुआ में ये जुमला बोलते हैं, हमारे लिए अब वो जुमला सुनना हमारे कंट्रोल से बाहर हो चुका है। मौलाना बताइए, इस्लाम इस हाल में हम दोनों बहनों को खुदकुशी की इजाजत देता है कि नहीं देता है? इन बेटियों को जिन्होंने रुलाया है वो तमाम फजूल खर्ची करने वाले कल कयामत में अल्लाह के सामने जवाबदेह हों। तो शादी की फजूल खर्चियां जब उसमें पैसा लगेगा तो हम अपना पैसा मुसलमानों के इज्तिमाई काम में फिर नहीं लगा पाएंगे। अगला पॉइंट हमने ये नकल किया है कि आजकल के निजाम की गड़बड़ी में, औलाद की बेराह रवि में इस बात का भी बहुत बड़ा दखल है कि हम अपने बच्चों का सही वक्त पर निकाह नहीं कर रहे। देखें, मोबाइल का दौर है, इंटरनेट का दौर है, अगर हमारे बच्चे इस बेहयाई के दौर में, मोबाइल और इंटरनेट के दौर में किसी गुनाह में पड़ जाते हैं, बेहयाई में पड़ जाते हैं, जिनाकारी में पड़ जाते हैं, तो जितना गुनाह उन बच्चों को होगा उनसे ज्यादा गुनाह उनके मां बाप को होगा। क्यों? चोर चोरी कब करता है? चोर चोरी जब करता है जब उसके पास हलाल की शॉर्टेज हो जाती है, तो वो हराम की तरफ जाता है।
इसी तरह अगर हम सही उम्र में अपनी नस्लों को हलाल नहीं देंगे तो इस बेहयाई के दौर में हमारी नस्लें हराम की तरफ जाएगी, इसके जिम्मेदार माँ बाप बनेंगे। इसी तरह एक सबब यह है कि हमारे पास हमारी नस्लों को समझाने का टाइम नहीं। पहली बात तो फहमाइश और समझाने का मिजाज खत्म हो गया। आजकल की सभी औलाद माँ बाप को आंख दिखाते हुए आंख में आंख मिलाकर ये बोलती है, मम्मी आप मेरी लाइफ में इंटरफेयर मत करो, अब्बा आप हर वक्त मुझे ही क्यों बोलते रहते हैं। आजकल की औलादों को सगे माँ बाप की नसीहत बुरी लगने लग गई है। बचपन से अपने बच्चों की ये तरबियत करो कि सही बात सुनने, उसके समझने और उस पर अमल करने और मानने का जज्बा उनके अंदर पैदा हो जाए। आज तो सूरत हाल ये है कि हमारे बच्चे जुबान हाल से ये बोल रहे हैं, नासिहा मत कर नसीहत दिल मेरा घबराए है, नासिहा मत कर नसीहत दिल मेरा घबराए है, मैं उसे समझूं हूं दुश्मन जो मुझे समझाए। समझाने वाला दुश्मन लग रहा है। बच्चों में समझने का, मानने का, सुनने का जज्बा खत्म हो गया। बच्चों को समझाएं, सुनने का मिजाज बनाएं, मानने का मिजाज बनाएं। इसी तरह एक सबब बेहयाई की तरफ और कुफ्र और शिर्क की तरफ मुआशरे के नाम पर चले जाने का यह भी है कि हमने हमारी औलादों के दिलों में माल की मोहब्बत पैदा कर दी है। कोई बेईमान मुसलमान बच्ची के पास आता है और उसको लालच देता है, तेरा बाप तो बहुत गरीब है, वो तेरी क्या शादी करेगा, देख मेरा एप्पल का फोन देख, तू जरा मेरी मर्सिडीज गाड़ी तो देख, क्या तूने मेरा बंगला देखी है। ये सुर्ख बाग दिखाता है और ईमान को लूट कर चला जाता है। ये क्यों हुआ? हमने हमारे बच्चों को दुनिया की मोहब्बत सिखाई, दीन की मोहब्बत नहीं सिखाई, ईमान की अजमत नहीं सिखाई। हमारी बच्चियां ईमान बेचकर कुफ्र खरीद रही। जरूरत है इस बात की कि अपनी बच्चियों को दीन की अजमत सिखाएं, दुनिया की मोहब्बत उनके दिल से निकालें कि मरकर हमारा क्या होने वाला है, ये अपनी बच्चियों को समझाने की जरूरत। उसी के साथ साथ एक सबब यह भी है कि आज के दौर में माँ बाप अपने बच्चों से आला दर्जे की गफलत रखते हैं। उनको पता ही नहीं है कि हमारे बच्चे क्या कर रहे हैं और क्या नहीं कर रहे। मैं उसकी एक मोटी सी मिसाल आपको बताऊं। एक अब्बा जान के तीन बच्चे हैं, 17 साल 15 साल 11 साल। रात के मान लीजिए 11 बज गए, अब्बा जान से पूछिए कि अब्बू जी आपके तीन बच्चे हैं, इस वक्त तीनों घर में नहीं हैं, रात के 11:30 बज रहे हैं, आप जरा बता सकते हैं कि इस वक्त आपके तीनों बच्चे कहाँ हैं, आप बता सकते हैं? तो अब्बा जी बोलेंगे नहीं, शायद उसके दोस्तों में होंगे। 11:30 बज गए और आपका अपने बच्चों पर कंट्रोल नहीं है, बच्चा किस बेहयाई में है, किस गुनाह में है, किस गीबत की मजलिस में है, कौन से कुफ्र की मजलिस में है, शराब की मजलिस में है, कबाब की मजलिस में, माँ बाप को कुछ पता नहीं। मेरी बच्ची अगर स्कूल जाती है, कॉलेज जाती है, उसके स्कूल से आने के टाइम में अगर 5 मिनट भी लेट हो जाए तो माँ बाप का जमीर हिल जाना चाहिए कि मेरी बच्ची गई तो कहां गई, आज 5 मिनट लेट क्यों हो गया। अम्मा जान को पूछा जाए, अंटी बताओ आपकी बच्ची कहां है, स्कूल का टाइम पूरा हो गया, अभी तक बच्ची क्यों नहीं आई, अम्मा आप बता सकते हैं? तो अम्मा का जवाब क्या होता है पता है? अम्मा बोलती है कि वो शायद है ना, आज उसकी सहेली की बर्थडे है, वो उसमें गई होगी। ये हमारी गफलत का हाल है। इस गफलत के साथ हमारे बच्चों का ईमान बचाना बहुत मुश्किल हो जाएगा। ये चंद बातें हमने आपकी खिदमत में पेश की हैं, अगर इनकी रियायत हम करेंगे तो इंशाअल्लाह हमारे ईमान की भी हिफाजत होगी और हमारे नस्लों के ईमान की भी हिफाजत होगी। आज के हमारे उन्वान में ये बात भी दाखिल की कि सोशल मीडिया का इस्तेमाल, मोबाइल है, सेलफोन है, इसके इस्तेमाल के ताल्लुक से कुछ दीनी हिदायत आपकी खिदमत में पेश करनी है। कुरान मजीद की आयत हमने आपके सामने पढ़ी थी, अल्लाह तबारक व तआला ने 15वें पारे में इरशाद फरमाया है कि इन सम अवल बसर अवल फुआद कुल उलाइका कान अनहु मसूला,
इंसान कान से जो सुनता है, आंख से जो देखता है, दिल से जो महसूस करता है, उसकी जो फीलिंग्स हैं, उसके जो जज्बात हैं, इन सब के बारे में कल कयामत में अल्लाह उससे सवाल करेंगे, तूने इस आंख से गलत देखा था, बेहयाई का काम देखा था। आज के दौर में छोटे छोटे बच्चों को मोबाइल पकड़ा दिया गया, बच्चों को मोबाइल किस उम्र में देना है इसकी फिक्र माँ बाप को करनी पड़ेगी। एक बाप ने एक बड़े समझदार इंसान के सामने अपना यह प्रॉब्लम रखा कि मैं एक बहुत बड़ी परेशानी में मुब्तला हूं कि मेरा 10 साल का बेटा मोबाइल एडिक्शन का शिकार हो गया, उसको सेलफोन का नशा लग चुका है, तो आप उसका कोई हल बताइए। वो डॉक्टर साहब ने हल बताने के बजाय उन्होंने उनसे एक अजीब सवाल किया कि जरा आप ये बताइए कि आपके बच्चे का इनकम ऑफ सोर्स क्या है, जरिया आमदनी क्या है। आप समझ रहे हैं क्या सवाल किया, आपके ये 10 साल बच्चे का जरिया आमदनी क्या है। जाहिर है कि अजीब सा सवाल है, बच्चे का जरिया आमदनी क्या होगा, बच्चा थोड़ी कुछ कमा रहा है। तो अब जवाब देने का वक्त आया कि जब बच्चे का कोई जरिया आमदनी है ही नहीं तो ये मोबाइल बच्चे के पास आया कहां से। जाहिर है कि अब्बा ने दिलाया, अब्बा प्लेट में आग का अंगारा रखकर बच्चे को थमा रहे हैं, बेटा पकड़ खेल, और खेलते हुए हाथ जल रहा है तो डॉक्टर को बोल रहे हैं बच्चे का हाथ जल गया। अब्बा जी जलाया आपने ही है, मोबाइल दिलाया क्यों आप। बच्चों को किस उम्र में मोबाइल देना है, कौन सा देना है, किस काम के लिए देना है, इसको समझना हमारी जिम्मेदारी है। कि मोबाइल और सेलफोन का दो काम, एक इंफॉर्मेशन है एक कम्युनिकेशन है, उससे मालूमात लेना, दीन की मालूमात दुनिया की मालूमात लेना, और दूसरा लोगों से राब्ता करना, तीसरा कोई काम नहीं, तीसरा कोई काम नहीं, वक्त की बर्बादी का कोई काम मोबाइल से जुड़ा हुआ नहीं। अच्छा, उसके साथ साथ सेलफोन और मोबाइल के आदाब में से यह बात जरूरी है कि अगर आप उसका जायज इस्तेमाल भी कर रहे हैं तो जायज इस्तेमाल के नाम पर हमें उसका नशा न चढ़ जाए। हमें तय करना पड़ेगा कि 24 घंटे में से मुझे मोबाइल को कितना वक्त देना है। अब्बा जी बोल रहे हैं कि मेरा बेटा मोबाइल नहीं छोड़ रहा है, अरे अब्बा जी आप भी तो नहीं छोड़ रहे हैं। आज के दौर में माँ बाप ये समझते हैं मेरा बच्चा हसन बसरी रहमतुल्लाही अलैह बन जाए, मेरी बच्ची राबिया बसरिया बन जाए, चाहे मैं शैतान ही रहूं ये दोनों नेक बन जाए। ऐसा नहीं होगा। अब्बा जी अम्मा जान आप जो अपने बच्चों को बनाना चाहते हैं पहले खुद बन जाइए, आप रोल मॉडल बन जाइए, बच्चे खुद ब खुद सुधर जाए। तो बच्चों को मोबाइल किस उम्र में देना, इसका लिहाज करने की जरूरत है। मोबाइल इंफॉर्मेशन के लिए है, मालूमात लेने के लिए, चाहे दीन की मालूमात हो चाहे दुनिया की मालूमात। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया नेकी कर दरिया में डाल, नेकी पर व्हाट्सएप पर डाल, नेकी पढ़ता भी नहीं बस फरमाया, आगे क्या फरमाया वो तो पढ़ भाई, खुद तो पढ़ खुद तो अमल कर, नहीं जल्दी से आगे भेजो। आज हमारी उंगलियों को जज्बे फॉरवर्ड की खुजली है कि सबसे पहले मैं भेजूंगा, चाहे तहकीक होगी कि नहीं होगी, सही है कि नहीं है, अपने उलमा से पूछ कर दीन की बातों को आगे भेजो। आजकल सोशल मीडिया पर दीन के नाम पर भी बेदीनी फैलाई जा रही है, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद आली का खुलासा, जो बात मैंने नहीं फरमाई अगर उस बात की निस्बत कोई मेरी तरफ करता है फलयतबव्वअ मक़अदहु मिनन नार, तो वो अपना ठिकाना जहन्नम में बना। हुजूर ने फरमाया कि नहीं फरमाया हमें पता ही नहीं है, हमने किसी आलिम साहब से पूछा नहीं और आगे भेज दिया, और साथ में ये भी लिखकर भेज रहे हैं कि 10 ग्रुपों में भेजो तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम खुशखबरी देंगे। अच्छा जिब्राइल आपके भाई हैं कि वो हमको बोलकर गए और जन्नत वाजिब हो जाएगी, ये कहां से जन्नत वाजिब होने का फैसला आ गया भाई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में जन्नत वाजिब हो गई ये कौन फरमा सकता है, हुजूर फरमा सकते हैं,
कि ये अमल करो जन्नत वाजिब हो जाएगी, ये अमल करो मैं जन्नत के दरमियान में तुम्हारे लिए जगह की जमानत लेता हूं, जन्नत अलाट होने की गारंटी सादिकुल मस्दूक मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा कोई नहीं दे सकता है। तो हम कहां से आ गए और कौन आ गए जो ये बोल रहे हैं कि 10 लोगों को भेजेंगे तो जन्नत वाजिब हो जाए? क्या हुजूर के जमाने में व्हाट्सएप था कि 10 लोगों को भेजने से जन्नत वाजिब हो रही है? तो ये इतने भोले भाले मुसलमान बनने की जरूरत नहीं है, अपने इल्म को बढ़ाइए, अपने अमल को बढ़ाइए और अपनी नस्लों के ईमान की फिक्र कीजिए। अपना बच्चा इश्क के नाम पर कहां भटक रहा है, ये हमारी बहुत बड़ी जिम्मेदारी। आजकल हमारे मुआशरे में एक बहुत बड़ा रूहानी मर्ज है, जिस रूहानी मर्ज का नाम है हसद, बहुत आम होते जा रहा है। अवाम तो अवाम, खवास भी इसमें मुब्तला है। दीन का काम होना चाहिए, अच्छी बात है, लेकिन ये जज्बा रखना कि दीन का काम मेरे प्लेटफॉर्म से होगा तो दीन का काम, वो करेगा तो दीन का काम नहीं, वो दुनिया का काम है, ये क्या बात हुई? दीन के काम करने वाले आपस में मुआविन हैं, एक दूसरे के मददगार हैं, एक दूसरे के फरीक नहीं है, रफीक है, एक दूसरे के मददगार बनने की जरूरत। आज तो क्या वो उसकी टांग खींच रहा है, वो उसकी टांग खींच रहा है, वो उसकी टांग खींच रहा है। दीन का काम जिस शोबे में भी हो रहा है, जिस तरह भी हो रहा है, हर मुसलमान का ईमानी फरीजा है कि वो खिदमत करे। आज तो आयतें भी तकसीम हो गई, मदरसे वाला आयत लेकर बैठा है ला हल यस्तविल्लजीना यालमून वल्लजीना ला यालमून, तबलीग वाला भाई कुंतुम खैर उम्मतिन लेकर बैठा है, खानका वाला भाई कूनू मासादिकीन लेकर बैठा है। भाई तीनों आयतें हमारी है, पूरा कुरान हमारा है, इसमें जो कुछ आया है वो सब कुछ हमारे लिए, ये तकसीम आपने क्यों कर ली कि ये आयत तुम्हारी हो गई और वो आयत तुम्हारी हो गई, ये गलत बात। हसद जो है ऐसी बीमारी है कि इसकी आग बढ़ती है, कम नहीं होती। इस पर मैं आपको एक लतीफा सुनाऊं। एक बादशाह के पास एक शायर आया और उसने आकर बादशाह की शान में कुछ तारीफी कलिमात कहे, तो अब तो 2000 रुपए वाली बंद हो गई, 500 वाली बची है, अल्लाह उसकी हिफाजत फरमाए। तो बादशाह सलामत की जब वो शायर ने तारीफ की तो उसने एक नोट निकालकर उसको दे दी, हदिया दिया, इनाम दिया। अब जो वो बादशाह का वजीर था, उस वजीर के पेट में दर्द हुआ, टांग खींचने का जज्बा है, उसने बादशाह सलामत को, वजीर ने ये कहा कि बादशाह सलामत हम बरसों से आपकी खिदमत कर रहे हैं, हमारी इस खिदमत की पूरी लाइफ में एक दिन कभी भी ऐसा नहीं आया कि पूरे दिन काम के आपने हमें एक गांधी जी दिए हो। वो क्या दो बोल बोल के गए आपने, उसको एक नोट पकड़ा दी। अब बादशाह को वजीर की रियायत भी करनी पड़ेगी, शायर तो आज आया और चला गया, ये तो रोज का काम करने वाला है। तो बादशाह सलामत ने कहा देखो अब तो मैं उसको दे चुका हूं, मेरे लिए वापस मांगना थोड़ा मुश्किल है, आपको इख्तियार है, कोई तरीका इख्तियार करके आप जो करना चाहे आप कर सकते हो। तो अब ये वजीर जिसको हसद हो गया था वो शायर के पास भागा, उसको पकड़ के बादशाह के पास लाया, भाई पैसे लेके कहां भाग रहा है, तुझे उस सवाल का जवाब देना पड़ेगा, अगर उसका जवाब देगा तो पैसा मिलेगा वरना नहीं। ये लतीफा है, हसद की आग भड़कती है, बढ़ती है, कम नहीं होती है। हसद करने वाला खुद जल जल के मर जाता है लेकिन वो सुकून नहीं पाता, इसलिए कि उसको अल्लाह की तकदीर पर ऑब्जेक्शन है, अल्लाह ने उसको क्यों दिया, मुझे क्यों नहीं दिया, यही हसद है। हसद और है क्या, अल-एतराज़ अला क़द्रिल्लाह, अल्लाह की तकदीर पर एतराज करना, ऑब्जेक्शन करना, यह हसद। तो बहरहाल उसने कहा चल सवाल का जवाब दे। अब बादशाह सलामत के पास पकड़ के लाया और वजीर शायर से सवाल करता है कि ये बता कि हथेली पर बाल क्यों नहीं, हथेली पर बाल क्यों नहीं? बादशाह सलामत की हथेली पर बाल क्यों नहीं, इसने सवाल किया।
وزیر نے شاعر سے سوال کیا کہ یہ بتا بادشاہ سلامت کی ہتھیلی پر بال کیوں نہیں؟ اس نے بہت پیارا اور زبردست جواب دیا، شاعر شعر حس مضبوط ہوتی ہے اس کی، اس نے کہا کیا کہوں بادشاہ سلامت کی سخاوت کے بارے میں کہ بادشاہ سلامت اتنا دیتے ہیں اتنا دیتے ہیں اتنا دیتے ہیں کہ دیتے دیتے بال اڑ گئے۔ بادشاہ کو جواب اور پسند آیا، ایک گاندھی جی اور مل گئے، ادھر حسد کی آگ اور بڑھ گئی، رک ایک سوال کا اور جواب دے، اور اس نے یہ کہا بتا تیری ہتھیلی پر بال کیوں نہیں ہے؟ اس نے اور پیارا جواب دیا کہ جب بادشاہ سلامت کی سخاوت کا سمندر جوش میں آتا ہے نا تو اس کا بہاؤ ہماری طرف آ جاتا ہے، اور پھر بادشاہ ہم جیسوں کو اتنا دیتے ہیں اتنا دیتے ہیں کہ ان کے دیتے دیتے اڑ گئے، ہمارے تو لیتے لیتے اڑ گئے، اس نے اڑ گئے۔ ایک گاندھی جی اور حسد کی آگ اور بڑھ گئی، کہا ایک آخری سوال کا جواب دے دے، اس کے بعد سب پیسے تیرے، یہ بتا کہ میری ہتھیلی پر بال کیوں نہیں؟ میری یعنی وزیر کی ہتھیلی پر بال کیوں؟ تو اس نے اور پیارا جواب دیا کہ بادشاہ کے دیتے دیتے اڑ گئے، ہم جیسوں کے لیتے لیتے اڑ گئے، اور تم جیسوں کے کفے افسوس ملتے ملتے اڑ گئے۔ حسد کی آگ بڑھتی ہی جائے گی، کبھی ختم نہیں ہوگی۔ بچپن کے کسی بچے کا ایک واقعہ ہمارے ذہن میں آیا کہ وہ بچہ پابندی سے اس کے ابا نماز پڑھنے لے جاتے تھے، تو مسجد کے جو امام صاحب تھے وہ کرتا پیجامہ پہنتے تھے اور وہ لکھنوی چونچ والی وہ ٹوپی پہنتے تھے۔ تو اب وہ 7-8 سال کا بچہ تھا، اس کے دماغ میں یہ تھا کہ سب سے اچھی پوسٹ امام صاحب کی ہے تو میرے کو امام صاحب بننا ہے۔ اب امام صاحب بنتے کیسے ہیں وہ 7 سال کے بچے کو کیا معلوم، تو ابا اس کو ٹی شرٹ اور جینس وغیرہ جو پہناتے تھے وہ پہناتے۔ اس نے کہا ابا میرے کو کرتا پیجامہ چاہیے اور وہ والی ٹوپی چاہیے۔ تو کرتا پیجامہ تو مل گیا، لیکن بچہ 2 ہفتے تک روتا رہا، وہ ٹوپی لکھنوی وہ چونچ والی ملی نہیں۔ تو کہنے کا خلاصہ یہ ہے کہ بچے کا آپ جس طرح کی ذہن سازی کریں گے، اس طرح جو رول ماڈل آپ دکھائیں گے اس طرح بچہ بننے کی کوشش کرے گا۔ ہم نے کل جمعہ میں کہا آج کل کے بچے موبائل کی اسکرین پر، ٹی وی کی اسکرین پر ہیرو کو دیکھ رہے ہیں، کرکٹروں کو دیکھ رہے ہیں، کھلاڑیوں کو دیکھ رہے ہیں، اور عجیب و غریب اپنی حیات بنا رہے ہیں۔ کوئی بال کٹا رہا ہے، کٹا چاٹ کٹنگ، یہ دونوں طرف سے کٹا لیا اور بیچ میں ہاوڑا پل بنا لیا، یا دونوں طرف رکھا ہے بیچ میں رن وے چلا دیا خالی کہ یہاں سے فلائٹ گزرے گا، یہ سب بے حیائی والے بات ہے۔ نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی القضاء، آپ علیہ السلام نے ایسے بال رکھنے سے منع فرمایا۔ اور پھر جینس پینٹ پہن رہا ہے، پہن کوئی بات نہیں، ستر چھپا، لیکن پھٹی ہوئی جینس پہن رہا ہے، بھائی فقیر ہے کیا، پھٹی ہوئی کیوں پہن رہا ہے؟ اور بعض ایسی جینس پہن رہے ہیں کہ ایسا لگ رہا ہے کہ ان کا استنجا خطا کر گیا، بس ایسا کپڑا کیوں پہن رہے ہیں، پھٹی ہوئی کیوں پہن رہے ہیں؟ تو کہا وہ ایک خان صاحب ہے، وہ ایسا پہنتا ہے۔ ہمارے جوانوں کا مزاج تو یہ ہو گیا اگر وہ اتار دے گا تو یہ بھی اتار دیں گے کہ لیٹسٹ اسٹائل یہی ہے کہ ننگے گھوم، عجیب بے حیائی ہے، عجیب دماغ کا فطور ہے۔ ضرورت ہے اس بات کی کہ ہم موبائل کی اسکرینوں پر ان بے حیاؤں کو دیکھنے اور دکھانے کے بجائے ہمارے اصلی رول ماڈل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو پڑھیں۔ حضور کو پڑھیں گے تو حضور کی محبت پیدا ہوگی۔ نمبر 3، جس سے محبت پیدا ہو جاتی ہے اس کے جیسا کرنا، اس کے جیسا بننا آسان ہو جاتا ہے، تو زندگی میں خود بخود سنت آ جائے گی۔ تو 3 کام ہو گئے، سیرت پڑھیے، محبت پیدا ہوگی، سنتوں پر عمل آسان ہوگا، اور 4th کام کثرت کے ساتھ درود شریف پڑھنے کا اہتمام کریں۔ اب آخری بات، ایک واقعے پر اپنی بات کو مکمل کروں گا، اللہ تعالیٰ اس واقعے سے ہمیں عبرت لینے کی توفیق نصیب فرمائے اور عملی زندگی شروع کرنے کی رب کریم ہمیں توفیق سعید نصیب فرمائے۔ واقعہ یہ ہے کہ ایک شاعر گزرے ہیں جگر مراد آبادی، آپ نے نام سنا ہوگا، ان کی توبہ کا واقعہ آپ کی خدمت میں عرض ہے کہ یہ کسی زمانے میں شراب پیتے تھے اور شرابی انسان تھے، لیکن اشعار ان کے بڑے زبردست ہوتے تھے۔
ایک مرتبہ اجمیر شریف میں نعتیہ مشاعرہ ہوا, تو اس نعتیہ مشاعرے کی مینجمنٹ کمیٹی میں مشورہ ہوا کہ اس نعتیہ مشاعرے میں جگر صاحب کو بلانا ہے کہ نہیں بلانا. اختلاف ہو گیا, ایک جماعت بولنے لگی وہ شرابی کو کیا بلائیں گے, نہیں بلانا. دوسری جماعت نے کہا کہ نہیں بلانا چاہیے, اس لیے کہ جس مشاعرے میں جگر نہ ہو تو مشاعرے کا جگر ہی چلا جائے گا, تو وہ مشاعرہ مشاعرہ کیا ہے, بلانا چاہیے. مینجمنٹ کمیٹی کے اختلاف کے بعد ڈیسیزن یہ طے ہوا کہ جگر صاحب کو بلائیں گے, مشاعرے کے ایک دو دن پہلے بلا کر چھپا کر رکھ دیں گے. جگر صاحب کو بلایا گیا اور جب مشاعرہ شروع ہوا شعراء کرام اپنے اپنے اشعار پیش کر کے جانے لگے, اچانک ڈائس سے اعلان ہوا کہ اب آپ کے سامنے رئیس المتغزلین رئیس الشعراء جگر تشریف لا رہے ہیں. ایک ہنگامہ برپا ہو گیا کہ شرابی شاعر کو نعتیہ مشاعرے میں بلایا گیا, تھوڑی سی انتشار کی سی کیفیت ہوئی, لیکن بہرحال جگر صاحب دائس پر تشریف لائے, مائک پر تشریف لائے, حاضرین سے کہا کہ دو منٹ میری بات سن لو, آپ مجھ شرابی سے نفرت کرتے ہو یا میں جو کلام میرے سرکار کی شان میں آج پیش کرنے والا ہوں اس سے آپ کو نفرت؟ اگر میرے سرکار کی شان کے اشعار سے کوئی نفرت نہیں ہے تو میرے اشعار سن لیجیے. یہ درخواست کر کے جگر صاحب نے درد بھرے نعتیہ اشعار سنائے جو نیٹ پر آپ پڑھ سکتے ہیں, جس کا پہلا مصرع کچھ یوں ہے, ایک رند اور مدحت سلطان مدینہ, ایک شرابی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں کلام پیش کر رہا ہوں. یہ بہت درد بھرے اور بہت پیارے اشعار ہیں, جس کی اردو بھی کافی گاڑی ہے لیکن بہت زبردست اشعار. جگر صاحب نے ایک جگہ لکھا ہے کہ جب یہ اشعار میں لکھنے بیٹھتا تھا نا تو نعت شریف لکھنے جاتا تھا لیکن غزل لکھ دیتا تھا, چونکہ غزل ان کے قلم کی اصل شان تھی. بہت محنت کے بعد فرماتے ہیں جب میں نے یہ پہلا مصرع قلم پر آ گیا تو گویا آمد ہو گئی, بارش ہو گئی, پھر پوری نعت تھوڑی دیر میں بن گئی. جگر صاحب نے وہ نعت کیا پڑھی, خود بھی خوب روئے اور پورے مجمع کو ایک بے تحاشا رقت کے ساتھ خوب رلائے. اگر آپ اردو کا ذوق رکھتے ہیں تو وہ اشعار ضرور پڑھیے گا, بہت مزہ آئے گا. اب جب وہ مشاعرہ انہوں نے کیا, نعتیہ اشعار پڑھے, اب ان کی دل کی دنیا بدل گئی. دیکھو دل کی دنیا کب بدلتی ہے, اس کا وقت آتا ہے. اگر اللہ عز و جل کی طرف سے ہدایت مقدر ہے وہ وقت آ کر رہتا ہے, ضرورت ہے اس بات کی کہ اس وقت کو کیچ کیا جائے. اب اس کے بعد جگر صاحب کے ایک دوست تھے جو مشہور ولی ہے اور ہماری جماعت میں ہمارے علماء میں بھی وہ مشہور شخصیت ہے, خواجہ عزیز الحسن مجذوب رحمۃ اللہ علیہ. یہ اور جگر صاحب دوست تھے, تو خواجہ عزیز الحسن صاحب حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ سے بیعت ہو گئے تھے, چہرے پر سنت آ گئی, لباس سنت والا ہو گیا, تو جگر صاحب نے خواجہ صاحب کو دیکھ کر یہی جملہ کہا, مسٹر آپ کی ٹر کہاں چلی گئی, یہ کیا حال بنا رکھا ہے, داڑھی وغیرہ یہ سب کیا چیز ہے, مسٹر آپ کی ٹر کہاں چلی گئی؟ خواجہ صاحب نے کہا مجھ پر حضرت تھانوی کا فیضان ہے, ان کی نظر کرم کا کرشمہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے میرے اندر یہ انقلاب برپا کر دیا. دیکھو علماء حقہ کی نگاہ میں بڑی تاثیر ہے. ایک نقطے کی بات عرض کروں, حدیث شریف میں آتا ہے کہ العین حق, نظر برحق ہے. بولتے نا نظر لگ گئی, بیمار پڑ گیا تو نظر برحق ہے. حدیث شریف میں مفتی صاحب العین کا لفظ ہے, مطلق ہے, یہ نہیں کہا کہ العین السوء حق العین الحسن حق. معلوم یہ ہوا کہ مطلق نظر حق ہے, گندوں کی گندی نظر سے بیمار ہو سکتے ہیں. تو میرے بزرگوں آپ کا کیا گمان ہے کہ اچھوں کی اچھی نظر ہمارا بیڑا پار نہیں کر سکتی ہے؟ اللہ والوں کی اچھی نظر مجھے لگ جائے تو یہ میری سعادت کی بات ہے. تو ان کے جواب کا خلاصہ یہ تھا کہ مجھے حضرت تھانوی کی نظر لگ گئی تو میرا کام ہو گیا. تو جگر صاحب کہتے ہیں کہ کیا میں بھی حضرت تھانوی کے پاس چل سکتا ہوں؟
कहा क्यों नहीं, लेकिन जिगर साहब ने कहा मेरी एक शर्त रहेगी वहां चलने की कि मैं वहां जाकर पीऊंगा। हजरत थानवी के पास ये शर्त पहुंची, हजरत ने फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मेहमान एक काफिर हो सकता है तो मेरा मेहमान शराबी क्यों नहीं हो सकता है, मोस्ट वेलकम, लाइए उनको, लेकिन मेरी एक शर्त ये रहेगी कि जिगर मेरे घर के मेहमान रहेंगे, इसलिए कि खानका पब्लिक प्लेस है, पब्लिक प्लेस पे पीना सही नहीं है, मेरे घर में वो पी सकते हैं, लाइए उनको मेरे घर। जिगर साहब तशरीफ लाए, तरफेन की शर्त मंजूर होने के बाद अब देखिए नजर क्या काम करती है। बोलकर तो ये आए कि मैं पीऊंगा, हजरत थानवी रहमतुल्लाह अलैह की नजर से जब नजर मिलती है दिल की दुनिया बदल जाती है और जिगर साहब कहते हैं, रोना शुरू कर देते हैं, हजरत मेरे लिए चार दुआ कर दीजिए। क्या फरमाते हैं, मेरे लिए चार दुआ कर दीजिए। दुआ नंबर एक, हजरत ये दुआ कर दो मेरे चेहरे पर सुन्नत आ जाए। नंबर दो, हजरत दुआ कर दीजिए कि इस दुनिया में मैं भी मक्का मदीना की ज्यारत कर लूं, अल्लाह मुझे भी सफर हज और सफर उमरा की सआदत अता फरमा दे। और हजरत तीसरी दुआ ये कर दीजिए, ये जो मैं पीता हूं, ये जो मुझे नशा लगा है, अल्लाह इससे मुझे नजात दे दे। और हजरत चौथी दुआ ये कर दीजिए कि अल्लाह मेरी मगफिरत फरमा दे। किताबों में लिखा है कि तीन दुआ की कबूलियत आंखों से देखी गई, मगफिरत का मामला अल्लाह के पास। जब अल्लाह वालों की नजर लगती है दिल की दुनिया बदल जाती है। वो एक सेलिब्रिटी किस्म के आदमी थे, लोग उनको देखने आते थे। जिगर साहब ये शेर बोलते थे, चलो देख आए तमाशा जिगर का, चलो देख आए तमाशा जिगर का, सुना है वो काफिर मुसलमान हुआ। अल्लाह अज़्ज़वजल हमें भी किसी अल्लाह वाले की नजर लगा दे। और अजीजो हम ये सोच सकते हैं कि मैं तो पीता नहीं, मुझे तो नशा नहीं है, लेकिन मेरे बुजुर्गों हमें भी बहुत सारी चीजों का नशा है, हमें तो गुनाह का नशा चढ़ा हुआ है, अल्लाह की नाफरमानी की चाट लगी हुई है। आज की इस मुबारक मजलिस में हम सब भी सच्चे दिल से इरादा करें कि अल्लाह ताला गुनाह के नशे से हम सब की हिफाजत फरमाए, हम सब को रब्बे करीम तौबतुन नसूह नसीब फरमाए, और अल्लाह अज़्ज़ा वजल हमारी और हमारी नस्लों की ईमान की हिफाजत फरमाए। तीन दुआएं, तवफ्फनी मुस्लिमा व अल्हिक्नी बिस्सालिहीन, कुरान शरीफ की दुआ है। नंबर दो, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका ईमानन ला यर्तद, या अल्लाह ऐसा ईमान दे दो जिसके बाद इर्तिदाद और ईमान से फिरना ना हो। तीसरी दुआ, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका ईमानन युबाशिरु कल्बी, या अल्लाह ऐसा ईमान दे दो जो मेरे दिल के रगो रेशे में रासिख हो, पेवस्त हो जाए, उतर जाए, निकाले ना निकले, कोई निकालने आए तो मैं भी उसको बोलूं कि ये हल जो देख रहा है ना खोपड़ी पे चिपका दूंगा। वो ईमान अल्लाह हम सबको नसीब फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन।